दोस्तों ये बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जिसमें कि अगर गुब्बारे के अंदर कोलगेट को भरो तो यार उसमें से एक गजब की रोल को बनाया जाता है। फिर आपकी तरह इस बंदे को भी इस वीडियो पर बिल्कुल यकीन नहीं होता। फिर ये वीडियो रियल है फिर घी जानने के लिए बंदा इसे घर पे ट्राई करने की सोचता है। फिर ये बंदा यार इसके जैसा ही सारा सेटअप करवा लेता है। अब क्या यार इसमें से भी वो गजब की रोल बनाई जाएंगी ये देखने से पहले ही मेरे प्रभु जो भी इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करता है उसके माता पिता की उम्र को बढ़ा देना। तो दोस्तों यार इसमें से भी सेम टू सेम वैसी बोल बनी बोले तो गजब यार।